खाइयो यार मैं क्या कर रहा हूँ। सुबह से इतनी हो रहा है, मम्मी ने नींबू दिया है, उसको चटना है। चला गया। इट्स वर्किंग गाइस, इट्स वर्किंग। हो गया मेरा, खत्म हो गया। आप लोग ये ट्राई कर सकते हो अगर आपको इतनी होता है। थोड़ा सा अजीब लगेगा नींबू है आखिर, लेकिन तभी ट्राई करो, अच्छा याद है।